गुड मॉर्निंग जी। आज है सैटरडे का दिन और ये मैं बना रही हूँ ब्रेकफास्ट। ठीक है, सालन इधर रखा हुआ है, ये मैंने गर्म किया है। नान अभी आने वाले हैं और मैंने सोचा साथ में जो ना ऑमलेट बना लेती हूँ। और ये थोड़े से कबाब हैं, बहुत ज़बरदस्त लगते हैं नाश्ते में, तो बस ये मैं फ्राई कर रही हूँ। अच्छा, हमारे यहाँ ये होता है जब कबाब मैं बनाती हूँ ना, माशाल्लाह इतनी जल्दी ख़त्म होते हैं ना क्योंकि मेहनत भी कबाब में लगती है और ख़त्म भी फ़ौरन हो जाती है, लेकिन मज़ा आता है, इंजॉय करते हैं इसको सब खाने में। तो इधर मैं कर रही हूँ कबाब फ्राई। तो बस अभी करती हूँ मैं नाश्ता, सबको देती हूँ। और हाँ, अहमद की वजह से ना आज मैं रात में सही से सोई ही नहीं, बहुत डिस्टर्ब हुई थी। क्यों? वो इसलिए कि मेरे बेटे की है तबीयत ख़राब। ठीक है, उसके फाइनल पेपर्स भी चल रहे हैं और साथ साथ उसको हो गया टेम्परेचर काफ़ी ज़्यादा। तो बस पूरी रात मैं और मेरे हस्बैंड हैं बहुत ही छोटा मोटा सा सोए। बार बार आँख खुल रही थी, बल्कि वो तो सोए भी नहीं है पूरा, वो तो जागते रहे, अपना कुछ काम करते रहे। और मैं तो खैर सो गई थी, लेकिन बार बार मेरी आँख जो है ना वो खुल रही थी इसी की वजह से कि भाई अब देखो हम कैसा टेम्परेचर है। तो बस आप लोग भी दुआ करें कि अल्लाह ताला मेरे बेटे को ठीक कर दे जल्दी से, इसका टेम्परेचर ठीक हो जाए। और क्योंकि अक्सर ये होता है जब गला ख़राब होता है ना, जब बच्चों की तबीयत ख़राब होती है, तो उसका असल में यही है, चेस्ट इन्फेक्शन है। तो अल्लाह ताला सबके बच्चों को सेहत दे, आमीन। तो ये बस अब मैं कबाब इधर फ्राई कर रही हूँ। उसके लिए मैं जो हूँ ये नहीं, अहमद को ये नहीं खिलाऊँगी, सिंपल सा कुछ हल्का फुल्का खिलाऊँगी, ज़्यादा नहीं खिलाऊँगी। कल तो उसने, आप यकीन करें, कुछ नहीं ज़्यादा खाया, बिल्कुल भी नहीं कुछ खाया। जो कुछ खाता था ना उसको वॉमिट फ़ील होती थी, तो खा ही नहीं रहा था। तो अब उसको मैं कबाब नहीं दूँगी, उसके लिए मैं कुछ और करती हूँ, सादी रोटी बनाऊँगी, नान नहीं खिलाऊँगी। तो बस ये देखिए कबाब इतने यम्मी से फ्राई हो रहे हैं। और आपसे मैं मिलती हूँ नाश्ते के बाद, और आपने कहीं नहीं जाना, वीडियो को फुल वॉच करना है और वीडियो को लाइक करें। और यहाँ पे जी अहमद जो है ना, तबीयत ठीक नहीं है, थोड़ा सा टेम्परेचर जो है वो लो हुआ है, अल्लाह का शुक्र है। अहमद क्या हाल है, कैसे हो? मेडिसिन अहमद ने ले ली है और बड़ी मुश्किल से लेता है अहमद मेडिसिन, बहुत तंग करता है ना, लेकिन शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह ले लिए मेडिसिन, अब इंशाल्लाह और रिकवर होगा। अभी ये जी, ये क्या है, पॉपेट, ये पॉपेट, ये मुझे समझ नहीं आती क्या चीज़ है भाई। बच्चे इसमें लगे रहते हैं, कहते ही हैं कि माइंड रिलैक्सिंग होता है, लेकिन पता नहीं अब क्या है ये। आप लोगों को किसी को पता हो जो जिनके बच्चे ये इसके साथ लगे रहते हैं, ये इसका क्या फ़ायदा है भाई? कुछ ना कुछ तो फ़ायदा होगा, तो मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताएं। और अहमद अब कैसी तबीयत है बताओ? बेहतर है तबीयत? थोड़ी सी बेहतर है। अहमद ने अभी थोड़ा सा बस स्लाइस खाए जैम के साथ, और लेकिन दिल इसका कर रहा है कि नान वगैरह, रोटी वगैरह ये खाए। तो चलो इंशाल्लाह देखते हैं, बेहतर होगी तबीयत तो। और ये है जी प्यारी सी रबिया, रबिया ये इसकी कटिंग रबिया की मैंने की है ना रबिया, कि थोड़े दिन हो गए, 5-6 दिन हो गए मैंने इसकी कटिंग की थी इस तरह से। तो बड़े अच्छे सेट इसके बाल हो गए थे, क्योंकि बच्चों से ना बड़े बाल संभाले नहीं जाते हैं। अच्छे तो लगते हैं बच्चों पे बड़े बाल, लेकिन ना केयर नहीं कर सकते हम उस तरीके से, तो इसलिए मैंने ना, हाँ लेकिन उस तरह से इसलिए मैंने कटिंग कर दी। मैंने कहा भाई ज़रा सेट करें। लाओ रबिया ब्रश लेके आओ, मैं आपको ब्रश करूँ। वो भी लाओ, पौनी भी लाओ, देखो रबर बैंड होगा वो लेकर आओ। और ये जी रबिया की होगी ये पौनी। रबिया अपने हेयर दिखाओ, हेयर दिखाओ अपना। पौनी हो गई ये रबिया की। इसके साइड पे ऐसे कर ऐसे ऐसे, ठीक है। अच्छा जी, यहाँ पे मैं बना रही हूँ जी खांसी के लिए कहवा, ठीक है। वो ये बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है, अदरक का कहवा है। और ये मैंने 2 कप जो है पानी लिया है, मैं पीऊँगी, अहमद को पिलाऊँगी और रबिया को पिला दूँगी। तो मैंने तकरीबन ये 2 कप लिए हैं पानी के, इसको मैं बॉईल करूँगी। अभी मैंने चूल्हा ऑन कर लिया है। अब मैं आपको दिखाती हूँ इसमें क्या डालना है जी। इसमें ये अदरक है, छोटा एक मतलब आधा इंच का पीस है, उसको मैंने इस तरह से कट कर लिया है छोटे छोटा, ठीक है।
और ये जो है छोटी इलायची है, एक दाना इसका, ठीक है, एक पीस मतलब एक टुकड़ा छोटी इलायची का। 2 लौंगे हैं, 1 या 2 लौंग डालते हैं और इतनी सी ये दालचीनी स्टिक है, ठीक है ना। ये मैंने डाल दी, ये मैं अब इसमें पानी में ऐड कर दूंगी ये सारा, ताकि ये अच्छा सा ना इसके साथ पकता रहे। तो जी ये मैंने देखिए डाल दिया है। मैं चूल्हा को कर दूंगी बिल्कुल स्लो, ताकि अच्छा सा ना पकता रहे। ये देखिए चूल्हा बिल्कुल स्लो कर दूंगी मैं, और इसको ना कवर करके रख दूंगी, ताकि ये ना अच्छा सा थोड़ी 10-15 मिनट इसको मैं पकाती रहूँगी। और पानी इतना लें कि वो पकने के बाद जो है 2 कप रह जाए। ये 2 कप के हिसाब से मैंने रखा है। तो ठीक है ना, इस तरह से ये पकता जाएगा अच्छा सा, और इसका सब हर चीज़ का फ्लेवर जो है वो आ जाएगा। और जब मैं कप में निकालूंगी तो ये शहद जो है वो कप में ऐड कर दूंगी थोड़ा सा, क्योंकि इतना जो है ना कड़वा, मतलब उस जो इसका असल जायका होगा वो नहीं पिया जाएगा, तो इसमें शहद ऐड करेंगे। और शहद भी गर्म पानी में बहुत इफेक्टिव होता है, बहुत अच्छा होता है। तो ये मैं ऐड कर दूंगी, ठीक है। मैं आपको दिखाती हूँ। अच्छा, तो यहाँ पे कहवा जो है अदरक का और इन सब चीज़ों का ये रेडी हो गया था, बहुत ज़बरदस्त होता है। इसमें मैंने शहद भी कप में डाल दिया था, और मैं क्योंकि शहद नहीं, इतना मैं मीठा नहीं लेती, इसलिए मैंने अपने कप में नहीं डाला, अहमद के कप में शहद डाल दिया था। तो उससे फ्लेवर जो है ना और अच्छा हो गया था। अब देखिए कितना इसका अर्क निकल गया हर चीज़ का। तो बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव है और इससे वाक़ई फ़ायदा होता है। और जिसका चेस्ट इन्फेक्शन हो, गला ख़राब हो, उसमें ये बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होता है। तो आप लोग भी जिसकी तबीयत ऐसी ख़राब होती है या बच्चों की ऐसे अक्सर हो जाता है, तो उनको ये वाला कहवा ज़रूर बना के दें। इंशाल्लाह बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा, बहुत फ़ायदा देगा ये आपको। जी, तो बस यहीं तक थी मेरी आज की वीडियो, और पसंद आए तो उसको लाइक ज़रूर कर देगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब किए बगैर आपने नहीं जाना, और कमेंट्स में मुझे बताएं मुझे आप लोगों को मेरी वीडियो कैसी लगी। अपना रखें बहुत सारा ख्याल, मुझे मेरी फैमिली को भी अपनी दुआओं में याद रखें। ओके जी, टेक केयर, अल्लाह हाफ़िज़, बाय बाय।